सामने जो आप गाड़ी देख रहे हैं ये टेस्टिंग हो रही है महिंद्रा के स्कॉर्पियो एन मॉडल के पिकअप ट्रक की। कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। और बाय द वे ये वीडियो हमने वासु सिंह के यूट्यूब चैनल और इंस्टाग्राम से ली है, तो आप उनको चेकआउट कर सकते हो। बाकी रियर की अगर देखे प्रोफाइल तो भाई ये थोड़ा सा क्लासिक स्कॉर्पियो जैसा लग रहा है, इनकी लाइट अगर आप देखोगे तो देखने में यही लगता है कि भाई जो फ्रंट है ना वो तो इन्होंने स्कॉर्पियो एन का दे दिया, और जो रियर है ना वो दे दिया इन्होंने स्कॉर्पियो क्लासिक का। दोनों को मिक्स करके यहाँ पे इन्होंने स्कॉर्पियो एन पिकअप ट्रक निकाल दिया, दोनों का मिक्सअप कर दिया, दोनों का डीएनए डाल दिया। बाकी देखते हैं भाई रियल लाइफ में जब ये लॉन्च होता है तो किस तरीके का निकल के आता है, और सबसे अमेजिंग इसका प्राइस क्या रहने वाला है।